प्यारे बच्चों आज आपा क्लास 5 गणित दी दुनिया चैप्टर नंबर 6 ਦੇ ਆਪਾਂ ਇੰਟੈਕਸ ਕੁਐਸਚਨਸ ਕਰਾਂਗੇ ਇੰਟੈਕਸ ਕੁਐਸਚਨ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪੇ ਕਿਤਾਬ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਦਰਾਈ ਲਈ ਜਿਹੜੇ ਸਵਾਲ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਕਰਾਂਗੇ ਪੰਨਾ ਨੰਬਰ 131 ਤੇ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ ਨੇ ਆਪਾਂ ਕਰਦੇ ਆਂ ਬੱਚੋ ਦੇਖੋ ਪਹਿਲੇ ਦਾ ਇਹ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ 3 ਮੀਟਰ ਲੰਬੀ ਰੱਸੀ ਵਿੱਚ 2 ਮੀਟਰ ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਟੁਕੜੇ ਕੱਟੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਨੇ देखो ती ली भी ती मीटर दी है आ जीरो तो शुरू होगी आ ती तक होगी ये दे दो, -दो मीटर के टुकड़े कटने ठीक है, है? यानी कि जीरो तो दो का होजूगा फिर चार होजूगा फिर छे का हो जूगा फिर अठद का होजूगा इस तरह करके आपने ये टुकड़े कटने तो सीधी जी गल है, है किन्ने टुकड़े बन गए तीहू आपकी करा दो भाग कर देंगे किन्ने पंद्रह टुकड़े यानी कि जिन्ने टुकड़े कटे जा सकते हैं हम कि है पंद्रह असं रस्सी में कि बार कटा देखो जे आप लाइए बह इन्नी रस्सी है उरों तो इन्ने टुकड़े से आप कटना देखो एक बार तो आप कितने कट्टा उरे एक बार दो बार तीन बार तीन बार कटा यानी कि आपने की कर एक टुकड़ा दो टुकड़ा तीन टुकड़ा चार चार टुकड़े से कट्टे अपने तीन बार यानी कि एक बार घट कट्ट ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੈ ਟੁਕੜੇ ਜੇ 15 ਹੈ ਤਾਂ ਕੱਟਾਂ ਕਿੰਨੀ ਵਾਰ ਆਪਾਂ 14 ਵਾਰ ਕਿਉਂਕਿ ਲਾਸਟ ਵਾਲਾ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਇੱਕ ਟੁਕੜਾ ਬਣ ਜਾਊਗਾ ਠੀਕ ਹੈ 14 ਵਾਰ ਉਹਨੂੰ ਕੱਟਾਂਗੇ ਅੱਗੇ ਦੇਖੋ ਹੇਠ ਦਿੱਤੀਆਂ ਸਾਰਨ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਆ ਦੇਖੋ ਅਤੇ ਖਾਲੀ ਸਥਾਨ ਭਰੋ ਦੇਖੋ ਬੱਚੋ ਪਹਿਲੇ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ 1 ਮੀਟਰ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈ 1 ਮੀਟਰ 'ਚ 100 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਹੁੰਦੇ ਕਿੰਨੇ 100 ਸੈਂਟੀ 1 किलो 'ਚ ਬੱਚੋ 1 ਕਿਲੋ 'ਚ ਬੱਚੋ 1000 ਗ੍ਰਾਮ ਹੁੰਦੇ ਆ ਤੇ 1 ਮਿਲੀ 1 ਲੀਟਰ 'ਚ ਬੱਚੋ 1000 ਮਿਲੀਲੀਟਰ ਹੁੰਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹਦਾ ਆਪਾਂ ਨੇ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਚਲੋ 2 ਮੀਟਰ 'ਚ 200 ਹੋ ਗਏ 6 ਮੀਟਰ 'ਚ ਕਿੰਨੇ ਹੋਣਗੇ 600 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਹੋਣਗੇ 400 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਦਾ ਕਿੰਨੇ ਮੀਟਰ ਹੋਊਗਾ 4 ਸੈਂਟ 4 ਮੀਟਰ ਹੋਊਗਾ 500 ਸੈਂਟੀਮੀਟਰ ਦਾ ਕਿੰਨੇ ਹੋਊਗਾ ਬੱਚੋ 5 ਹੋਊਗਾ छः सौ है तो बच्चों छः होगा चार सेंट चार मीटर है तो बच्चों चार सौ सेंटीमीटर होगा अठ सौ सेंटीमीटर है तो बच्चों अठ से अठ मीटर होगा नौ सौ मीटर नौ मीटर है तो बच्चों नौ सौ सेंटीमीटर होगा ठीक है बच्चों इसी तरह देखो तीन किलोग्राम है तो कितना है तीन हजार ग्राम होगा छः हज़ार ग्राम है तो बच्चों तीन किलोग्राम होगा सॉरी छः किलोग्राम होगा चार हजार ग्राम है तो बच्चों कितना होगा चार किलोग्राम होगा चार किलोग्राम uh, हो गया हम पाँच किलोग्राम में तो बच्चों पाँच हज़ार ग्राम होगा अठ हज़ार ग्राम तब बच्चों अठ किलोग्राम दो किलोग्राम है तो बच्चों दो हज़ार ग्राम सत किलोग्राम में तो बच्चों सत हज़ार ग्राम अठ किलोग्राम है तो बच्चों अठ हज़ार ग्राम चार किलोग्राम है तो बच्चों चार हज़ार ग्राम ठीक है बच्चों इसी तरह लीटर में लीटर देखते देख हैं देख देख बच्चों चार हज़ार मिलीटर एक यद मतलब चार लीटर है तीन लीटर का मतलब तीन हजार मिलीटर चौदह लीटर का मतलब चौदह हजार मिलीटर सत हज़ार मिलीटर का मतलब सत्त लीटर अठ लीटर का मतलब अठ हज़ार मिलीटर तेई लीटर का मतलब तेई हज़ार मिलीटर दो हजार मिलीटर का मतलब दो लीटर नौ मिलीलीटर नौ लीटर का मतलब नौ हजार पज़ार मिल लीटर का मतलब लीटर ठीक है बच्चों इस तो आप देखो एक चीज़ होर सीखते हैं जो आपने किलो जे किलोग्राम है उन्होंने आपने ग्राम से बदलना है तो बच्चों आप करना है किलोग्राम न ग्राम से बदलना है तो गुणा करने अपने हज़ार का जे बच्चों आपने किलो ग्राम तो किलोग्राम में बदलना है तो आप बटा चे आप हज़ार करा यानी कि पाक पा करा हज़ार न ठीक है ठीक है जो भी किलोग्राम होगा वो बटा चे की कर देंगे हज़ार कर देंगे इस तरह बच्चों जे आप कहिए लीटर और इधर आप मिली लीटर है जे आपने लीटर तो मिली लीटर बनाने तो गुणा हज़ार करा जे मिली लीटर तो लीटर बनाने है हजार करांगे। ले ले तो भाग हज़ार करा इस तरह बच्चों मीटर ते सेंटीमीटर जे ने मीटर तो सेंटीमीटर बनाने है गुणा करांगे। मेटर तो मेटर बनाने है गुणा सौ करा जे ने सेंटीमीटर तो मीटर बनाने तो आप सौ करा ठीक है बच्चों इस तरह अब तुझे ध्यान रखना है बड़े तो छोटे से बनाना है किलोग्राम वा होंगे ग्राम छोटा तो गुणा करनी आपने जे छोटे तो बड़ा बनाना है तो भाग करनी है ठीक है अगर ये जड़े है दुराई दे जोड़े सवाल से खत्म हो, हो गए ही सी हम आप एक्सरसाइज शुरू करते ओके